और हम करने वाले एक अनबॉक्सिंग। हाँ, इसके साथ में STT लिखा है इस पे। तो गाइस चलो आप करते हैं हम अनबॉक्सिंग। करो। गाइस देख सकते हैं इसमें क्या है मुझे भी नहीं पता। कि अनबॉक्सिंग कैसे हो रही है, देख सकते हैं आप खुद ही। देख सकते हैं खुद ही आप कि कैसे हो रही है हमारी अनबॉक्सिंग। देखिए गाइस खुल चुका है हमारा नया सा हैलोवीन टूथपेस्ट। इस टूथपेस्ट की कीमत मैं बता दे रहा हूँ आपको। नहीं गाइस, बस इतनी कीमत है इसकी। और अब हम इसको खोलने वाले हैं। जी गाइस देखते हैं आप कि कैसे खोल रहा हूँ मैं। गाइस फंस चुकी है ये अभी तक। देखिए गाइस, देख सकते हैं कि कैसे फाड़ा हमें। देख सकते हैं कि लटक गई है पिंडी। देख सकते हैं खुल रही है। ये फट गया हमारा टूथपेस्ट। देख सकते हैं आप, मैं खोलने वाला उसकी बस टूट गया है गाइस। और देख सकते हैं अपना टूथपेस्ट आने वाला है बाहर। इसकी तारीफ करो। देख सकते हैं ऐसा टूथपेस्ट है हमारा गाइस। देख सकते हैं आप इसकी रेट देख सकते हैं आप पढ़ सकते हैं। मैं थोड़ी देर के लिए वेट कर रहा हूँ पढ़ने का। आप प्लीज़ आप पढ़ लीजिए एक बार आराम से। हाँ गाइस पढ़ लिया, चलो ठीक है। ठीक है, आज के लिए इतना ही। बाय बाय दोस्तों।